तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी आम का अचार, क्योंकि आपको पता है आम का सीज़न जो है वो चल रहा है। तो ये देखिए हमने आम को प्रॉपर वे से कट कर लिया है और आम को एकदम से बराबर बराबर के हिस्सों में हमने कट कर लिया है। तो आम को कट करने के बाद हमने इसको एक दिन नमक और हल्दी मिलाकर इसको जो था इसका पानी निकलने के लिए रख दिया था। उसके बाद हमने इसको धूप बिल्कुल भी नहीं लगाई है। उसके बाद सीधा हमने इसमें मसाले डालना शुरू कर दिए हैं। इसमें जो है नमक, हल्दी, मिर्ची और सोया और जो भी अजवाइन वगैरह होते हैं और तेल डलता है वो हमने इसमें डाला है और बहुत मिलाकर हमने इसमें सारे मसाले जो हैं वो डालने हैं। उसके बाद हमने इसको एक डब्बे में भर लिया है। तो देखिए कितना सुंदर ये अचार जो है वो बनकर तैयार होता है। तो आप में से कौन कौन है जो खुद अचार बना